250 ml शहद में लौंग, इलायची, काली मिर्च, पीपली, सौंठ, अजवाइन और जायफल और तुलसी। जायफल जो है 10 ग्राम की मात्रा में लेना है, बाकी सारा सामान जो है 20-20 ग्राम की मात्रा में आप लें और अच्छे से पीस लें। अब इसको 250 ml शहद में डाल दें, मिक्स कर लें अच्छी तरह से। अब जो सर्दी में जो समस्या होती है बलगम, कफ जमने की, ज़ुकाम होना, बुखार आना या खांसी होना, इन समस्याओं में आपको ये राहत देगा। 1 चम्मच सुबह, 1 चम्मच शाम इसको लें आप, तो सर्दी, खांसी, ज़ुकाम, बुखार, बलगम जो है वो छूमंतर हो जाएगा। धन्यवाद।